शुरू हो गए फेंडर मेरे, क्योंकि मैंने ओरिजिनल थे फेंडर मेरे, लोकल उतार दिए थे, तो ओरिजिनल फेंडर में मैं रैप करवा रहा हूँ। तो फाइनली नाचने आ गए और अब हम इसको खाएंगे। तो सिलेंसर का ही मसला था, तो सिलेंसर दोबारा टांगा लगा है। कैमरा मैन ज़रा गेट पे फोकस करेंगे आप। ये देखिए हमने ये वन एंड ओनली स्टॉप डाला है। अगर घूम के कुछ और करना चाहते हो तो वो भी हो जाएगा। ये देखिए पहला गेयर, ठीक है। अगर हम यहाँ छठा गेयर भी डालें ऐसे फ्लेक्सिबल, ये देखिए ना। इधर अब स्टॉक रिम लग गई। बस यार अब सुकून डोड़ को अब। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और यार आज का जो व्लॉग है वो ज़रा गाड़ी की रिलेटेड ही है। और जो आज का काम है ना यार, एक तो मेरे ना जब मैंने वो 17 इंच के रिम लगाए हैं ना, उसमें ना प्रोफाइल बहुत छोटी है, तो वो डेली ड्राइवर मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रहे हैं। एक तो ना 17 इंच रिम लगा के ना मेरी गाड़ी बहुत हार्ड फील कर रही है, मतलब चलाते चलते हुए ना बहुत हार्ड जोर ले रही है, कि पता चल रहा है कि जोर ले रही है, जिससे ना मेरी फ्यूल एवरेज पे भी डिस्टर्ब हो रही थोड़ी सी। और दूसरी बात ये है कि मैंने जब गाड़ी स्टॉक की है ना, तो उसके बाद पता नहीं मेरा ढोलकी का मसला है, वो एयर लीक हो रही वहाँ से, वो भी चेक करवाना है। और जब मैंने अपना वो एग्जॉस्ट उतार के स्टॉक ढोलकी लगाई है, अपने पीछे सिलेंसर स्टॉक लगाया है, तो उधर से भी ना जीप सी मैं गाड़ी स्टार्ट करते हुए थोड़ी सी रेस देता हूँ ना, तो वहाँ से ना वो आवाज़ आ रही है। तो आज हमने वो भी दिखाना है। और क्या कहते हैं, मैंने अपने फेंडर ओरिजिनल लगाए हैं, तो उधर भी मैंने रैप करवाना है। तो मतलब आज ये छोटे मोटे काम है और अलाइनमेंट भी करवानी है। तो ये होता है गाड़ी जब स्टांस करके दोबारा स्टॉक करो ना, तो ज़्यादा टाइम लगता है स्टॉक करने में, उसको ज़्यादा टाइम लगता है, उसको मेंटेन करना पड़ता है, काफ़ी चीज़ें देखनी पड़ती है कि कोई आवाज़ वगैरह को कुछ तो नहीं आ रहा। तो आज हम सब ये देखेंगे। सबसे पहले मैंने अपने स्टॉक रिम टायर अपनी गाड़ी पे रखने हैं, गाड़ी में रख के फिर क्या कहते हैं ऊपर कोई जैकेट शैकेट पहन के तो फिर हम निकलते हैं। तो फिर उसके बाद आगे का हम आपको दिखाते रहते हैं। आज का काम ज़रा लंबा है, लेकिन कोई मसला नहीं, आज करेंगे, शौक है तो करना पड़ता है। तो ये मैंने सारे कॉइल्स वगैरह, स्पेसर वगैरह, बैक अब्जॉर्बर वगैरह, वो पता नहीं नेट बोल्ट थे शॉपर के अंदर, वो मैंने सारी डिक्की से निकाल के अपने कमरे में रखे हैं। और अब ये रिम टायर स्टॉक ये मैंने अब गाड़ी पे रखने हैं। तो गाइस गाड़ी में पेट्रोल भी नहीं है, ये सबसे बड़ा दुख होता है। रिज़र्व ऑन है, रेंज 12 किलोमीटर दिखा रहा है और सेंसर से आवाज़ आ रही है। और मैंने ये टायर वगैरह सारे रख लिए। पहले तो ये टायर वगैरह चेंज करवाते हैं, तो पहले चलते हैं पेट्रोल डलवाते हैं, फिर उसके बाद आगे का देखते हैं। पेट्रोल तो मैंने डलवा लिया, 106 किलोमीटर रेंज आ गई है, काफ़ी है आज के लिए इतना पेट्रोल। बाकी अब सबसे पहले मैक को पकड़ते हैं और उसके बाद फिर मैं दानियल को फ़ोन करता हूँ, उससे पहले मशवरा करता हूँ, पहले स्टिकरिंग करवाने जाऊँ कि पहले ये जो काम है वो करवाऊँ। गाइस बस हम मैक के घर पहुँचने वाले हैं और मेरा ख्याल वो पहुँच गया होगा। उससे मैंने क्योंकि 2-3 मिनट पहले ही मैसेज कर दिया था कि भाईजान बाहर आ जाओ मेरी ढोलकी पकड़ के। तो बस ये इस टर्न के बाद आ जाएगा मैक साहब का घर, तो उधर जाकर देखते हैं मैक साहब पहुँचे कि नहीं पहुँचे। और हम मैक साहब के घर के बाहर पहुँच गया और मुझे पता था उन्होंने टोपी ही देनी है, अभी तक नहीं आए वो, इन्हें मेरा के पहले फ़ोन करना पड़ेगा। और वो बंदा आ गया ज़िंदगी से आवाज़ार, कैट पकड़ के, पता नहीं बेचारा आजकल बहुत सैड हुआ है, पता नहीं शायद ब्रेकअप हो गया, शायद गुमनाम गुमसुम रहता है बेचारा। ये देखे बेचारे की हालत देखे, ये देखे। तो गाइस सीन ये है कि हम रिजवान भाई की दुकान पे, और रिजवान भाई आज छुट्टी पे है, तो उनके साथ वो भाई होते हैं। आज उन्होंने आके लॉस तो हो गया, लेकिन साथ क्या कहते हैं उनके वो भाई होते हैं। तो आज उनको मैंने कहा यार मेरे फेंडर जल्दी करे ताकि मैं अभी दानियल के पास जाऊँ। दानियल मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा। तो ये माशाल्लाह रिजवान भाई ने नई दुकान अपनी ली है और ये आपको थोड़ा सा इसका विज़िट करवाते हैं। शुरू हो गए फेंडर मेरे, क्योंकि मैंने ओरिजिनल थे फेंडर मेरे, लोकल उतार दिए थे, तो ओरिजिनल फेंडर में मैं रैप करवा रहा हूँ। बाकी कुछ छोटे मोटे हिस्से है उस पर भी ज़रा फिनिशिंग आनी है। 4x4 और ये मैंने ओरिजिनल फेंडर लगाए थे। ये भी इस तरह ड्राइसर लग रही थी गाड़ी मेरी, ये काम कराना ज़रूरी था, मज़ा ही नहीं आ रहा था, पता नहीं जीप सी गाड़ी लग रही थी। तो एक हिस्सा चल रहा है अभी,
एक हिस्सा चल रहा है अभी इसका और दूसरा हिस्सा भी होता है। अब थोड़ी सी गाड़ी की लुक निकली है वापस दोबारा से। तो अब दूसरा फेंडर स्टार्ट हो गया हो ना, कटिंग वगैरह हो रही है और मैं आपको उधर की लुक दिखाता हूँ फिनिशिंग हो के। 4x4 गाड़ी को स्किप कीजिएगा, वो भी हवा में गाड़ी है, लेकिन फेंडर अब ओके हो गई है। वही मैंने स्टोव रिम टायर डाल देने फिर सुकून से। तो माशाल्लाह पता नहीं चल रहा कि मतलब रैप है कि पेंट है। और ये चल रहा है इसका साथ साथ। गाड़ी काफ़ी गंदी हुई है, गाड़ी साहब सारी वॉश वगैरह करवानी है। और फैज़ साहब पता नहीं किधर चले गए यार। और ये स्टार्ट हो गया। ये सारा है ना, ये सारा भी सही करवाना ही है। तो फेंडर तो हो गए, बस अब ये थोड़ी फिनिशिंग आ रही क्योंकि पेपर यहाँ थोड़ा थोड़ा सा उतर गया था। हाँ हो गया, वो भी हो गया, वो भी दिखाते हैं वो आपको। अभी मैंने विंग स्पॉइलर लगाया था, इसके सुराख ये भी कवर करने हैं, इस पर रैप करवाएंगे भी। और ये वाला फेंडर भी हो चुका है, बस ये फिनिशिंग हो रही है इसकी भी। फिर इसके बाद हम बिल देते, देखते कितना बिल बनता है और फिर चलते वर्कशॉप। तो गाड़ी का हो गया काम रिजवान पे सेक्शन का। अब हम ज़रा जा रहे वर्कशॉप, जो इसकी आवाज़ें आ रही है वो उसे चेक करवाते हैं और फिर चलते हैं। ये फैज़ अपनी बाइक पे आएगा और हम फिर निकलते हैं। गर्मी काफ़ी है यार आज, तो पता नहीं सोक्स वगैरह क्या कुछ पड़ा हुआ है। गाड़ी से निकाल। अच्छा मेरी गाड़ी में, चलो रख दो, खैर है। एनीवेज निकलते अब। तो हम पहुंच गए वर्कशॉप। अच्छा दानी भाई भी गए हैं और अभी पहले इसकी टेस्ट ड्राइव करेंगे, जो आवाज़ आ रही है वो देखेंगे। और मेरा ख्याल है, मुझे जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस मुझे कह रहा है, वो यही कह रहा है कि मेरा जो है ना डोल की ओरिजिनल वो हिल रही है, वो लूज़ है, तो वो खड्डा शड्डा आता है ना तो फिर वो आवाज़ आती है। बाकी देखते हैं। तो गाइस वही हुआ है जिसका डर था, सिलेंसर का ही रबड़े का मसला है और सिलेंसर का थोड़ा सा इशू था। तो फिर अब वो रैम पे गाड़ी खड़ी करने लगा हूँ और उसके बाद काम होता है तो दिखाता हूँ आपको साथ साथ। तब तक शायद दानियाल भी आ जाए। तो यार वर्कशॉप गाड़ी खड़ी की है, भूख वगैरह लग रही थी क्योंकि दोपहर का टाइम हो गया था खाने का। तो अभी यार हम वर्कशॉप के पास ही है नान चने, वहाँ से थोड़े नान चने खाएंगे। तबीयत ख़राब है लेकिन अब थोड़े थोड़े से खाएंगे क्योंकि भूख लगी है। ओके अल्लाह मालिक। और मेरे साथ फैज़ है, ये भाई हमें नान चने खिलाया गया भाई। इसका दुबई अमीर पार्टी हो गई है। अभी हम फिर ऑर्डर देते हैं, उसके बाद नान चने खाते हैं, फिर वापस चलते हैं। तो फाइनली नान चने आ गए और अब हम इसको खाएंगे। टेबल नंबर 4 पे बैठे हैं, बस अब खाते। कुलचे नहीं है लेकिन कोई नहीं, रायता वगैरह मंगवाना है नहीं, चलो फिर बोतल पीते। तो सिलेंसर का ही मसला था, तो सिलेंसर दोबारा टांगा लगा है और उसके बाद फिर इसके रिम टायर चेंज करवाते हैं और फिर हम इसकी अलाइनमेंट करवाते हैं, फिर हम घर चलते हैं। दानिया साहब अभी तक नहीं आया। तो सिलेंसर का काम हो गया सारा, मतलब गाड़ी बाहर निकालनी है इसकी। पहले एक ट्राई करेंगे, ट्राई करके उसके बाद इसके रिम टायर चेंज हो गए और फिर हम जाएंगे लंच का। अभी क्लिप्स भी लगने जैसा याद आया। चांदे की ग्लासेस डालेगी, स्वैगी बनने। हमने इसमें डलवाया अब K24 ट्यून, ठीक है। और हम आपको कैमरामैन ज़रा गेट में फोकस करेंगे। अच्छा जी, अब हम ट्रैक में जा रहे हैं रेस करने। कैमरामैन ज़रा गेट पे फोकस करेंगे आप। ये देखिए हमने ये 1 एंड ओनली स्टॉप डाला है। अगर घूम के कुछ और करना चाहते हो तो वो भी हो जाएगा। ये देखिए पहला गेयर, ठीक है। अगर हम यहाँ से छठा गेयर भी जाना है ऐसे फ्लैक्सीबल, ये देखें ना फ्लैक्सीबल, मल्टीपल गेयर्स है इसके। ये 1 एंड ओनली पाकिस्तान में अभी तक आई है, इसका भी कोई और मॉडल नहीं है। इस तरह के अगर आपको काम करवाने हो तो हमारे पास है CG मोटर स्पोर्ट्स, अकबर चौक के पास है। आपके गेयर बहुत सारा कुछ ऐसे सेट करके देगा कि आपको गेयर डालने की ज़रूरत ही नहीं होगी, आपने सिर्फ ऐसे करना ऐसे। तो ये दोनों भैया है शाह ब्रदर्स, वेले ज़िंदगी के आवाज़ार बंदे। ये तो वेला ही है, बस अब गाड़ी सीन कट हो जाए। नहीं सीन कट नहीं होगा कुछ। यूनिवर्सिटी पढ़ने वाले बच्चे हैं यार, यूनिवर्सिटी। ये मौसम चेक करे भाई, वो है ये सीन ना जाए। गाड़ी खड़ी है बाहर, बस बेचारी के रिम टायर चेंज होने, फिर मैं बस निकल जाना है।
बेचारी सिंपल हो गई है, फिर स्टॉप हो गई है, बस बोनट और बैक लाइट्स लगी है और कुछ भी नहीं है। तो फाइनली मेरे रिम चेंज होने लगे, रात होने लगी है, बल्कि शाम होने लगी है और अब टाइम मिला है और अब इस पर ओरिजिनल रिम टायर लगने लगे गिरफ्तार जी। इधर अभी क्या कहते हैं वो रिम लगे है 9.5 जी और इधर अब स्टॉक रिम लग गई। बस यार अब सुकून डॉट कॉम, अब बस अब बहुत हो गया बस। अब ड्राइव अभी 2-3 महीने बाद उतारूँगा अभी। सिंपल रिम भी वैसे अच्छी लग रही है अभी से, अगर सिंपल ड्रॉप हो ना इससे प्यारी लगेगी यार। तो फाइनली आज का काम हो गया सारा अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी बिल्कुल नॉइज़लेस हो गई है और अब बिल्कुल सुकून से आप सुन सकते हैं आवाज़। अब कुछ पता नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है। ये वो प्रोफाइल ही बहुत छोटी थी ना, वो गाड़ी बहुत ज़्यादा शॉर्ट गाड़ी थी, बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं थी, अब सॉफ्ट हो गई गाड़ी। अब पता चल रहा है कि वो 0 मीटर गाड़ी चला रहा हूँ मैं दोबारा। एनीवेज अब यहाँ से अपना व्लॉग एंड करते हैं। और बाकी यार सबसे पहले ना मैंने अपने देखी थी क्या कहते हैं सारी हिस्ट्री, 75% नॉन सब्सक्राइबर देख रही है मेरी वीडियोस। तो मेरे भाई यार चैनल को सब्सक्राइब करें यार, आप लोग कुछ भी नहीं जाएगा, 2 मिनट लगने हैं, सब्सक्राइब का बटन दबाए इसको। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को दिखाए और कमेंट वगैरह करें। और अब इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे कुछ अरसे तक। बाकी मैं अपनी डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ जो होगी उसके मुताबिक तो मैं अपने व्लॉग्स बनाता रहूँगा। और बाकी यार बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया यार आप लोगों का, आपने मुझे इतने कम टाइम में आपने इतना मुझे सपोर्ट किया है, ये मैं आप लोगों का बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ यार कसम से। बाकी सोचा नहीं था मैंने कि इतना मैं यूट्यूब आगे क्या कहते हैं कैरी ऑन करूँगा, लेकिन ये आप लोगों की वजह से ही मैं कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग मुझे बहुत अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस दे ही जा रहे हो। हर दिन मुझे नया रिस्पांस मिल रहा है, अच्छा खासा रिस्पांस मिल रहा है। तो यार बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया आपका। और बाकी कुछ भाई पूछ रहे थे कि आपने रैप कहाँ से करवाया, ये वो फलां रिम कहाँ। तो रैप मैंने रिजवान भाई से करवाया। अगर आपको उनकी शॉप नहीं मिलेगी तो मैं अपना क्या कहते हैं इंस्टाग्राम आईडी अपनी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, उधर आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा। आप मुझे मैसेज करें, मैं फिर आपका जो भी आपने रैप वगैरह करवाना होगा तो मैं फिर आपको उधर ले जाऊँगा। अगर आपने डायरेक्ट जाना होगा वो आप चले जाए, अगर आपने मेरे साथ जाना होगा तो वो मैं आपको अपना क्या कहते हैं इंस्टाग्राम आईडी अपनी डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो फिर ठीक है और फिर मुझे मैसेज कर दीजिएगा। बाकी अपना ध्यान रखें, मिलते फिर अब इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।